सब्सक्राइब कीजिए सोनल की रसोई चैनल को और बेल आइकन को दबाइए न्यू रेसिपीज सबसे पहले देखने के लिए। Jingle bells, jingle all the way. Santa Claus is coming around, driving on a sleigh. Hey! Wish you all a very Merry Christmas. और क्रिसमस आने वाला है तो केक बनाना तो बनता है। अब आप सभी मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई सोनल, आप हमें केक या तो कढ़ाई में बनाएं या तो कुकर में बनाकर बताएं। तो दोस्तों, आज मैं आपको कढ़ाई में केक बनाकर बताती हूँ। ये है हमारा ड्राई फ्रूट क्रिसमस केक। आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी एंड सॉफ्ट बना है और बहुत ज़्यादा मॉइस्ट भी है। तो इस क्रिसमस पे आप ये एगलेस ड्राई फ्रूट केक अपने घरों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है सोनल, आप आए हैं सोनल की रसोई में। चलिए शुरू करते हैं। बिना माइक्रोवेव के हम केक कई तरीके से बना सकते हैं। जैसे उसे हम कढ़ाई में बना सकते हैं, कुकर में बना सकते हैं या फिर किसी भगोने में भी बना सकते हैं। आज मैं आपको बताती हूँ कि आप कढ़ाई में कैसे बनाएं। आप सिमिलरली कुकर में भी बना सकते हैं, बस उसकी विसिल निकाल दीजिए और उसकी रबर निकाल दीजिए। तो चलिए कढ़ाई में हमें कैसे बनाना है। यहाँ मैंने एक आयरन की कढ़ाई ले ली है और उसमें थोड़ी सी रस्ट लगी हुई है, सो प्लीज़ डोंट माइंड। अब इसमें मैं डाल रही हूँ नमक। अभी नमक, ढेर सारा नमक जाएगा ताकि कढ़ाई के ऊपर अच्छी एक मोटी सी लेयर बन जाए। अगर हम नमक नहीं डालेंगे तो हमारा जो केक है वो जल जाएगा, इसलिए नमक डालना बहुत ज़रूरी है। नमक की जगह आप रेत का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो नमक हम यहाँ डाल रहे हैं, इसे आप स्टोर करके रख लीजिए और वापस से जब आप कभी कढ़ाई में बेक करें तो यही नमक यूज़ करें। अब इसे आप एक प्लेट से ढक दीजिए और इसे अब हम मीडियम हीट में गर्म होने देते हैं ताकि हमारी जो कढ़ाई है वो प्री हीट हो जाए। और तब तक हम हमारा केक का बैटर बना लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर 1 कप चीनी ली हुई है और चीनी को हम बारीक महीन पीस लेंगे। बहुत ही महीन पीसनी चाहिए आपकी चीनी। अब चीनी पीस चुकी है तो एक बड़ा बोल ले लीजिए। इसमें हम डालेंगे आधा कप तेल। आप चाहें तो आधा कप मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें अब हम डाल देते हैं पिसी हुई चीनी और इन दोनों चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप देखेंगे काफ़ी फ्लफ़ी हो गया है ये। अब इसमें हम डाल देते हैं 1/4 कप दही। दोस्तों, ये ज़्यादा खट्टा दही नहीं है, नॉर्मल दही है। और दही डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। और अब इसमें हम डाल देते हैं 1 टेबलस्पून एसेंस। यहाँ पर मैं पाइनएप्पल एसेंस यूज़ कर रही हूँ, आप वैनिला एसेंस भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें आप डाल दीजिए 1 कप दूध। मैंने आधा कप करके 2 बारी में डाला है 1 कप दूध। अब ये लिक्विड सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए और फिर एक छन्नी लीजिए, उसमें हम डाल देते हैं मैदा। क्योंकि हम मैदा को डायरेक्ट नहीं डालेंगे, उसे हम छान के डालेंगे। तो इसमें हम डाल रहे हैं 1.5 कप मैदा। साथ में इसमें जाएगा 1.5 टीस्पून बेकिंग पाउडर और 1/2 टीस्पून बेकिंग सोडा। साथ में जाएगा चुटकी भर नमक। दोस्तों, इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा जितना मैंने बताया है उतना ही डालें। आप एक दूसरे को उनको रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। और इसमें हम इनो का भी यूज़ नहीं कर रहे हैं। अब ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरीके से छान लीजिए ताकि जो आपकी मैदा है उसमें थोड़े एयर आ जाए और कोई भी लम्स ना रहे। अब वेट इंग्रेडिएंट्स में ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद आप इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर मैं एक विस्क का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि केक बैटर आप जब भी बनाते हैं विस्क से उन्हें बीट करना बहुत आसान होता है। आप चाहें तो एक स्पून की हेल्प से भी इसका एक बैटर बना सकते हैं। आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस कैसी है, बिल्कुल परफेक्ट थिकनेस है। यहाँ पर क्योंकि हम ड्राई फ्रूट केक बना रहे हैं इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हुए हैं, किशमिश, काजू और कुछ टूटी फ्रूटी। आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ ले सकते हैं और उसकी क्वांटिटी भी आप अपने अनुसार डिसाइड कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए बैटर में। और ये देखिए, हमारा जो एगलेस ड्राई फ्रूट केक का जो बैटर है वो बनकर बिल्कुल रेडी है।
यहाँ पर मैंने एक केक टिन ली हुई है। उससे पहले मैंने तेल से ग्रीस किया था, उसके बाद थोड़ा सा मैदे से डस्ट कर दिया था। तो अब हम उस केक टिन में ये जो हमने केक बैटर रेडी किया है वो डाल देते हैं। दोस्तों ध्यान रखें, केक बैटर आपको इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, इतना डालना है कि जो आपकी केक टिन है वो 3/4 फुल हो, कंप्लीट फुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी जब आपका केक बेक होगा तो वो फूलेगा। तो ये देखिए हमारा जो केक टिन है उसमें मैंने केक बैटर डाल दिया है। आप इसके ऊपर अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। तो ये अब हमारा केक बेक होने के लिए बिल्कुल रेडी है। और अब ये देखिए कढ़ाई भी प्री हीट हो चुकी है। इस टाइम आप थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म होती है। अब सॉल्ट के ऊपर आप एक स्टैंड रख दें ताकि जो केक टिन है वो डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए सॉल्ट से। इसके ऊपर रखिए केक टिन और वापस से इसे ढक दीजिए और इसे हम बेक करेंगे 40 to 50 मिनट्स के लिए। दोस्तों ये डिपेंड करता है कि आपकी जो कढ़ाई है वो कितनी मोटी है, वो कितनी पतली है। मेरी जो ये कढ़ाई है थोड़ी मोटी है तो मुझे करीबन 50 मिनट लगे हैं ये केक बेक करने के लिए। तो 50 मिनट्स हो चुके हैं, तो चलिए देखते हैं केक के क्या हाल है। संभल के, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म है कढ़ाई और प्लेट भी। अब एक स्क्वायर की मदद से पहले आप उसे इंसर्ट कीजिए केक में। और अगर आप देखें कि स्क्वायर बिल्कुल क्लीन आ रहा है, अगर आपके पास स्क्वायर नहीं है तो आप एक नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल क्लीन आया है, मतलब हमारा केक पक चुका है। और ये देखिए बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है हमारा केक। तो अब इसे हम ठंडा होने देते हैं। अब जो केक है हमारा वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है। तो एक नाइफ़ की मदद से पहले तो आप केक टिन से उसकी साइड्स क्लियर कीजिए। जब ये साइड्स क्लियर हो जाए तो एक प्लेट में इसे आप निकाल लीजिए। ये देखिए थोड़ा सा थपथपाइएगा, आपका केक ऑटोमेटिकली निकल जाएगा, क्योंकि हमने केक टिन को ग्रीस किया हुआ था और मैदे से डस्ट किया हुआ था। आप ये देखेंगे केक के ऊपर थोड़ा सा मैदा लगा हुआ है, वो इसलिए क्योंकि हमने मैदे से डस्ट किया था केक को। अब केक को आप सीधा कर दीजिए और ये देखिए वाला, हमारा केक कितना सुंदर दिख रहा है एंड लिटरली बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। एक बारी तो आप अपने घरों में ये केक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसे मैं आपको केक कट करके बताती हूँ। माय गॉड, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है दोस्तों। और मैं अब आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, कितना स्पंजी है, कितना मॉइस्ट बना हुआ है। ये देखिए ये हमारा जो केक पीस है, इसे मैं प्रेस करके दिखा रही हूँ। माय गॉड कितना स्पंजी है। आप ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये एगलेस है, फ्रूट केक है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी केक है। बहुत ही ज़्यादा मॉइस्ट है, कुछ भी इसमें ड्राइनेस नहीं है, बहुत ही ज़्यादा चीप है। सारे इंग्रेडिएंट्स जो इसमें लगे हैं वो इजीली आपके घर में अवेलेबल होते हैं। तो इजीली आप ये केक अपने घरों में बना सकते हैं। और ये केक आप अपने घरों में ज़रूर बनाइएगा और फिर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका इस रेसिपी के साथ एक्सपीरियंस कैसा रहा, आपका केक कैसा बन के आया। और आप केक की फ़ोटो मुझे मेल भी कर सकते हैं, मुझे बहुत खुशी होगी। तो दोस्तों आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे लिखकर ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ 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 वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, अच्छी रेसिपी है ना। थैंक यू।